अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज हम जिस दवाई की बात करने जा रहे हैं उस दवाई का नाम है स्टोबल सिरप। यह सिरप एसबीएल कंपनी का है। यह खांसी का सिरप है। जिसको सूखी खांसी आ रही हो, गले में बलगम हो और खड़खड़ाहट हो, उसके लिए यह सिरप बहुत बढ़िया है। इसको आपको एडल्ट को 5-5 ml सुबह और शाम और चिल्ड्रन को 2.5 ml सुबह और शाम लेना है। इसको लेने से आपकी खांसी कम हो जाएगी और गले में खड़खड़ाहट, चाहे बलगम की समस्या हो, वो ठीक हो जाएगा। ऐसे ही और होम्योपैथिक मेडिसिन